रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होमियो डॉक्टर मोहम्मद माजिद। नाजरीन, आज ऐसी मेडिसिन के बारे में आगाही दूंगा जो नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न, गले की खराश और बुखार में मददगार साबित होगी। इस मेडिसिन का नाम है फ्लूसोन। ये सोनेक्सो होम्यो फार्मा की मेडिसिन है और इसका तरीका इस्तेमाल 2 गोली दिन में 3 मरतबा पानी के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।